तमिलनाडु के एक फार्मा कारोबारी जी रंगनाथन इन दिनों पूरे देश में चर्चा में हैं। वो श्रेयसन फार्मा नाम की उस कंपनी के मालिक हैं जिसने कोल्ड्रिफ्ट नाम का खांसी का सिरप बनाया और अब यही सिरप कई बच्चों की मौतों की वजह बताया जा रहा है। मृतकों की संख्या लगातार बढ़ने के बाद मध्य प्रदेश पुलिस ने उनके बारे में जानकारी देने वाले को 20,000 रुपए का इनाम देने की घोषणा की थी, जिसके बाद सूचना मिलते ही पुलिस की टीम चेन्नई और कांचीपुरम पहुंची, जहां उन्हें चेन्नई से गिरफ्तार किया गया। पुलिस द्वारा उन्हें मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में ले जाया गया है, जहां ये सिरप बच्चों को दिया गया था और मौतें हुई थी। रंगनाथन पर गैर इरादतन हत्या यानी कल्पेबल होमिसाइड, दवा मिलावट यानी एडल्ट्रेशन और बच्चों की सुरक्षा को खतरे में डालने जैसे गंभीर आरोप लगे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक उन्हें 5 अक्टूबर से ही पुलिस की निगरानी में रखा गया था और आखिरकार 8 अक्टूबर की रात उन्हें पकड़ा गया। जी रंगनाथन चेन्नई के रहने वाले हैं। उनकी उम्र लगभग 73 साल बताई जा रही है। फाइनेंशियल एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने मद्रास मेडिकल कॉलेज से फार्मेसी की पढ़ाई की थी और वो लगभग पिछले 40 वर्षों से कार्यरत हैं। फाइनेंशियल एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट के मुताबिक 1980 के दशक में उन्होंने गर्भवती महिलाओं के लिए प्रोनित नाम का एक न्यूट्रिशनल सिरप भी बनाया था और उस वक्त उन्होंने खुद डॉक्टरों के साथ मिलकर इसका प्रचार किया और धीरे धीरे यही सिरप चेन्नई में काफी लोकप्रिय हो गया। बाद में राज्य की ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट ने प्रोनित के कुछ कंपोनेंट पर सवाल उठाए, लेकिन रंगनाथन ने इरेगुलरिटीज के बावजूद लाइसेंस हासिल करके कारोबार जारी रखा, जिसके बाद धीरे धीरे उन्होंने अपनी कंपनी को आगे बढ़ाया और नाक कान की दवाएं, हर्बल सिरप और बच्चों के ग्रोथ सिरप जैसे प्रोडक्ट्स लॉन्च किए। साथ ही वो कीगो लैब्स और इवन हेल्थ केयर जैसी कंपनियों से भी जुड़े रहे। जांच में सामने आया है कि उनका करीब 2000 स्क्वायर फीट का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चेन्नई बेंगलुरु हाईवे के पास है। फिलहाल ये प्लांट सील कर दिया गया है और उनका कोदमबक्कम ऑफिस भी बंद है। जांच में सामने आया है कि श्रेयसन फार्मा की कहानी बड़ी पेचीदा है। कंपनी का नाम भले ही श्रेयसन फार्मास्यूटिकल्स है, लेकिन सरकारी रिकॉर्ड में ये नाम कहीं दर्ज नहीं मिलता है। असल में ये कंपनी 1990 में रजिस्टर्ड तो हुई, लेकिन 2009 के बाद मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के रिकॉर्ड्स में यह स्ट्रक ऑफ यानी बंद दिखाई पड़ती है। 2009 तक के दस्तावेज बताते हैं कि कंपनी में 4 डायरेक्टर थे: रंगनाथन गोविंदराजन, रंगनाथन रानी, गोविंदन बालासुब्रमण्यन और रंगनाथन गोविंदन, जिनमें से 2009 तक रंगनाथन गोविंदराजन ही सक्रिय डायरेक्टर बचे थे। लेकिन हैरानी की बात यह है कि कंपनी ऑनलाइन अभी भी सक्रिय दिखती है। उसका इंडिया मार्ट पेज अभी भी मौजूद है, जहां कंपनी खुद को खांसी की दवाओं, प्रोटीन पाउडर और बच्चों के हर्बल सिरप की सप्लायर बताती है। हालांकि एनडीटीवी की रिपोर्ट में यह पाया गया है कि कंपनी के एड्रेस, पैकेजिंग पर छपा पता और सरकारी रजिस्ट्री वाला पता तीनों अलग अलग हैं, लेकिन सभी पते चेन्नई के आसपास के इलाकों में ही स्थित हैं। जांच में खुलासा हुआ कि कंपनी ने सिरप बनाने के लिए जो प्रोपिलीन ग्लाइकोल नाम का केमिकल इस्तेमाल किया, वो उन्होंने लोकल ट्रेडर से खरीदा था, जिनमें सनराइज बायोटेक और पांड्या केमिकल जैसे सप्लायर शामिल हैं। केमिकल्स का सारा भुगतान कैश और गूगल पे से किया गया और कोई भी ऑफिशियल बिल या सर्टिफिकेट अवेलेबल नहीं है। यही वो केमिकल है जो जानलेवा साबित हुआ। लैब टेस्ट में पाया गया कि कोल्ड्रिफ्ट सिरप में 48.6% डाईएथिलीन ग्लाइकोल यानी DEG मिला हुआ था। आपको बता दें कि यही वह जहर है जिसने बच्चों की किडनी को नुकसान पहुंचाया और आखिरकार उनकी मौत का कारण भी बना। अब तक इस सिरप के कारण 20 से ज्यादा बच्चों की मौत हो चुकी है, जिसके चलते मध्य प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु, केरल और उत्तर प्रदेश में इस दवा पर पूरी तरह बैन लगा दिया गया है। साथ ही कर्नाटक और तेलंगाना ने भी अपने स्वास्थ्य विभाग को हाई अलर्ट पर रखा है, ताकि जनता को चेतावनी दी जा सके और इस सिरप कंजम्पशन को रोका जा सके। इस केस में कंपनी के मालिक रंगनाथन के साथ साथ जहरीला कोल्ड्रिफ्ट सिरप प्रेस्क्राइब करने वाले डॉक्टर प्रवीण सोनी नाम के एक डॉक्टर को भी गिरफ्तार किया गया है, जिस पर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने कड़ा विरोध जताया और सवाल उठाया कि जब असली गलती कंपनी की थी तो डॉक्टर को गिरफ्तार क्यों किया गया। वहीं डॉक्टर सोनी का कहना है कि वो पिछले कई सालों से यही दवा प्रेस्क्राइब कर रहे हैं और ये कोई एक दिन का प्रोडक्ट नहीं है। अपने बचाव में उन्होंने ये भी कहा, हम सिर्फ डॉक्टर हैं, हम दवाइयों का फॉर्मुलेशन तय नहीं करते हैं, हमें जो दवाई मिलती हैं वो सील पैक होती हैं।
मध्य प्रदेश के डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ला ने मीडिया से बातचीत में कहा कि सरकार हर पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने के लिए पूरी कोशिश कर रही है, जिसके चलते छिंदवाड़ा जिला प्रशासन ने अब तक 5 मेडिकल स्टोर सील कर दिए हैं और नए सैंपल जांच के लिए भेजे हैं। हालांकि केमिस्ट एसोसिएशन ने इस पर विरोध जताया और कहा, दुकानें बंद करने से क्या होगा, असली जिम्मेदारी तो उन निर्माताओं और लैब्स की है जिन्होंने दवा पास की। कुल मिलाकर जी रंगनाथन और उनकी कंपनी सेरेसन फार्मा पर अब हत्या जैसे गंभीर आरोप हैं। फैक्ट्री सील हो चुकी है, उत्पाद बैन हो चुके हैं और देश भर में इस केस ने भारत की दवा इंडस्ट्री की साख पर सवाल खड़े कर दिए हैं।